दोस्तों, अपने बड़े कबूतर हो, छोटे कबूतर हो, बच्चे हों, कैसे कबूतर हो, बारिश शुरू हो गई है तेज़, तो बारिश के अंदर डिवॉर्मिंग ज़रूर कर लें। और डिवॉर्मिंग के लिए मैं जो गोली यूज़ कर रहा हूँ वो है CCI टैबलेट। CCI टैबलेट को भूखे पेट देना है दोस्तों, और 2 से 3 घंटे के बाद दाना पानी कर देना है। ठीक है, ये देखिए, ये जो गोली लगेगी ये आधी गोली लगेगी अपने देसी, पंजाबी, मालवाई, मद्रासी, इन सारे कबूतरों को, फैंसी कबूतरों को। बाकी रेसर और मर्स के लिए एक गोली एक कबूतर। तो इस गोली कबूतर को खिला रहे हैं। ये आधी गोली खिलाई और एक छोड़ दिया।